My name is Mahendra Palesha, age 70. I have got a professional audio business and I have become vegan because I had diabetes before 12 years and doctors told me that it can't be cured. After that, before 5 years, I got the idea how to get cured. I studied for some time and then my diabetes was okay. Vegan means no animal products. You don't have to take any animal products. So what happens? Naturally, God has created you to eat just vegetables and fruits, which are natural products and what God cooks for you. And you are not supposed to take any animal products because you are not inclined to eat it. Now you have got digestive power to eat it. You have to process it to eat it. You can't eat it like animals. Like you see, animal eat meat, but they can digest it in its own original state, which human can't do. That means God has not made meat products for you. It is that simple. You see, the total world, all animals are eating the food which is supposed to be made for them. Like horse is eating grass, elephant is eating grass. They are one most powerful animals in the world. And from generations and generations, before 5,000 years also they were eating grass, today also they are eating grass. Only human is changing its diet every now and then. So that's why what has happened. In the history of human, which is 10 lakh years or 1 million years old, the Ayurveda just came before 3,500 years. Allopathy come before 2,500 years. And all this new medical field has come just before 120 years. Say about, not even 120. And is this chemical-based medical industry existed from 1940, to be precise. So hardly 80 years, 60 and 80 years are there. But at every nook and corner, there is an hospital. This is human development today. People live more, but live with sickness. So to avoid it, you have to go toward nature. Because you see, understand, the nature, now let's talk about nature first. The air given by you to God, by given by God to you free. Hawa aapko Bhagwan ne muft diya hai. Pani aapko muft diya hai. Aur khana bhi aapko muft diya hai. Jaise aapne samjha natural ek food khaya, jaise maine ek सेब खाया तो सेब का बीज लेके मैंने वापस जमीन में डाल दिया तो अक्खा झाड़ वापस खत्म हो जाता है. कुछ भी नस्ल खत्म नहीं हो जाता है. इंसान को एक ही इंसान को ऐसा फूड दिया है विच इज रिसाइक्लेबल बाय नेचर. ऐसा अथॉरिटी किसी को भी नहीं दिया है भगवान ने एज एन एक्सेप्शन. यू अंडरस्टैंड? तो इसमें कहीं भी कुछ भी खत्म नहीं होता है. व्हेन यू ईट नॉन वेज समबडी इज किल्ड एंड दैट इज वैनिश्ड. दैट डोंट हैपन इन द वेगन डाइट एट ऑल. You see, basically हम वैसे भी जैन थे लेकिन बचपन से माँ बाप ने दूध पिलाया था. वो उनका ये बिलीफ था कि दूध से बच्चे की तबीयत अच्छी होगी. हमको डायबिटीज़ हो गया. फिर हमने जब स्टडी किया तो हमको पता चला कि डायबिटीज़ की होने की जो वन ऑफ द मेन रीज़न इज मिल्क. तो हमने फिर मिल्क छोड़ दिया. केमिकल्स आते हैं फूड में, वो खाने मिनिमाइज कर दिए. हो सके तब तक अवॉइड ही हो गया वो भी. इससे क्या हो गया? डायबिटीज चला गया. सो आई बिकम हैप्पी एंड आई वॉन्ट टू मेक द ऑल माई कलीग्स हैप्पी, माई फ्रेंड्स हैप्पी एंड दोज हु आर वॉचिंग नाउ टू मेक यू हैप्पी. एंड व्हेन यू ईट वेगन फूड, इट्स द मोस्ट लाइट फूड यू ईट इन टू योर स्टमक. एंड एज एन ओल्ड एज व्हेन योर डाइजेस्टिव सिस्टम इज डे बाय डे बिकमिंग वीक, सो यू शुड ईट ओनली लाइट फूड. देखिए, अपने लोगों का अभी हम लोगों ने काफ़ी जी लिया, काफ़ी खा लिया और उसके साथ हम लोग काफ़ी लोग भगवान की दया से डॉक्टर के यहाँ लाइन में लग गए. हाँ, एक प्रिंसिपल उसमें अच्छा है, जियो, जीने दो. आप भले बीमार जियो लेकिन उसको जीने दो. लेकिन ये मुझे ठीक नहीं लगता है. हमें लगता है हमें भी स्वस्थ रहना चाहिए. और सबसे बड़ा क्या इम्पोर्टेंट है कि हम लोगों पर 3 जनरेशन्स डिपेंड है. हम, हमारे बेटे और उनके बेटे. अगर हम लोग बीमार है तो वो कल्चर उनमें जाता है.
और हम लोग अपने बीमारियों से मुक्ति पाते हैं तो वो भी कल्चर उनको मिल जाता है. सो दिस इज अ सोशल कम फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन अस टू लिव प्रॉपरली, लिव विदाउट मेडिसिन एंड लिव विदाउट एनी डिसीज. तो देखिए, हेल्थ आपने जो मेंटेन की तो आपके पास दो ही रास्ते हैं. सही ढंग से आपने खाना खाया तो आपको हैप्पीनेस मिलेगा, और गलत ढंग से खाया तो आपको हॉस्पिटल मिलेगा. आप सोच लीजिए, आप हेल्थ से दो ही आपको रास्ते मिलते हैं. आप सोच लो कि आपके मोस्टली 95% डिसीज आपके सब खत्म हो जाएंगे, अनलेस एंड अंटिल आप लास्ट स्टेज में चले गए हैं कि बहुत ज़्यादा डैमेज किया. जैसे गाड़ी को बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया तो वो भी रिपेयर नहीं होती है. तो वैसे आपका बॉडी भी आपने बहुत ही डैमेज किया होगा तो कांट बी अवॉइडेबल, बट आपके सेल्फ हीलिंग सिस्टम से 95% आपके बॉडी ऑटोमेटिक हील हो जाती है, ये आप ध्यान में लीजिएगा. अभी देखिए, आपको जिंदगी में मिठास चाहिए तो नकली मिठास मिठास मत खाइए आप. लाइक शुगर, कैसे वो इंसान ने बनाई हुई नकली मिठास है वो मत खाइए. दैट इज द नंबर वन किलर फॉर अस. अच्छा, उसके बदले आप स्टीविया आता है, सब फलों में शुगर ही शुगर है, आप वो खाइए ना, आपको क्या तकलीफ है. और उसके बाद भी आपको कुछ फिर भी इच्छा हो जाए थोड़ा खाने का, थोड़ा सा गुड़ भी खा सकते हैं. नाउ द सेकंड क्वेश्चन कम्स, आप गेहूं जो खाते हैं तो वो आप जो अभी हाइब्रिड गेहूं जो मिलता है वो मत खाइएगा. वो जब तक खाओगे उससे भी आपको बहुत तकलीफ होगा क्योंकि उसमें ग्लूटेन होता है. तो गेहूं आपको खाने की इच्छा हो तो देसी गेहूं खाओ. जैसे पहले लाल गेहूं आता था उसको खपली गेहूं बोला जाता था, आप उसकी चपाती खा सकते हैं, या दो तीन अलग अलग अनाज मिला के आप चपाती खा सकते हैं तो आपको उतना तकलीफ नहीं होगा. जब तक जितना आप नेचुरल फूड खा सको, फ्रूट एंड सलाड्स इन इट्स ओरिजिनल फॉर्म इज बेस्ट फॉर यू, वो आपके लिए सबसे बढ़िया है. इसलिए हमको आपको कुछ अच्छा हो तो आप ज्वारी की रोटी खा सकते हो, बाजरे की खा सकते हो, गेहूं की मैंने जैसे बोला कि वो हाइब्रिड गेहूं नहीं लेना है, बाकी आप खा सकते हैं. और मिक्स इसका भी आप मिक्स ग्रेन की भी खा सकते हैं. तो आपके पास काफ़ी ऑल्टरनेटिव है एक छोड़ के. थर्ड, आपको तेल नहीं खाना है. अभी आप बोलोगे तेल के सिवा कैसा चलेगा. देखिए ऐसा है, अभी जो आप तेल लेते हो वो सब रिफाइंड ऑयल आता है, उसमें से सब निकला हुआ होता है, उसमें आपको मालूम भी नहीं पड़ता है. आपने सिंगदाना का तेल लाया तो आपको मालूम पड़ता है कि सिंगदाना का तेल है, बास लेके मालूम पड़ता है, नहीं मालूम पड़ता है. और फिर भी आपको फिर तेल खाने की थोड़ी बहुत इच्छा हो तो आसपास में आपके यहाँ जो भी पकता है, जिसका तेल बनता है, वो भी ताज़ा जो मिलता है, जिसको हमारे यहाँ पे कच्ची घानी का तेल बोलते हैं, वो आप थोड़ा बहुत ला के खा सकते हैं कि वो फिर भी उसके नेचुरल फॉर्म में होता है. क्या देखिए, दूध यानी आप शॉर्ट में समझ लो दुख है. और सबसे पहले अभी जो ये दूध मिलता है उसमें देखिए उसको 8 टाइप के एंटीबायोटिक्स के इंजेक्शन दिए जाते हैं, प्लस उसको एक स्पेशल इंजेक्शन दिया जाता है ऑक्सीटोसिन. वो इंजेक्शन का तकलीफ क्या है कि उससे ह्यूमन जो है उसको प्रोस्टेट कैंसर होता है और लेडीज को ब्रेस्ट कैंसर होता है. तो आप सोचिए कि आपको वो खाना क्यों है जिससे आपको आगे तकलीफ ही होने वाला है. तो इसलिए दूध छोड़ो, सुखी हो जाओ. 3 चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तन मन और धन. ठीक है, और स्टार्ट होता था तन से. आपका तन ही सही नहीं है तो क्या फायदा है सब चीज़ों का. आपका मन भी कहीं नहीं लगेगा और धन भी किसी काम का नहीं, जो मन तन सही नहीं होगा तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या हो गया भाई साहब, आपका तन. और तन बोले तो क्या, तो आपका हेल्थ. हेल्थ के लिए आपको अच्छा जीना है और किसी पे डिपेंड नहीं होना है. तो देखो, आई एम ऑल्सो 70 years old, आई एम एक्सट्रीमली हैप्पी. हम डेली आई वर्क फॉर 10 आवर्स एंड दिस इज़ वॉट यू गेट वेन यू मेंटेन योर हेल्थ. क्या आपको नहीं लगता कि आपको भी हेल्थ अच्छा मेंटेन होना चाहिए? होना चाहिए ना. तो खाना पीना अच्छा खाइए, तबीयत अच्छी होगी तो तन मन धन तीनों का सुख मिलेगा.